बैठिए। साद रहमान, अमोल तिवारी। रहमान साहब, बताइए अपने बारे में कुछ हमें। सर, माय नेम इज़ साद रहमान खान। आई एम बॉर्न एंड ग्रो अप इन लखनऊ। आई एम अ सोफोमोर एंड स्टडीड इन दिल्ली पब्लिक स्कूल एलडीको। आई एम अ नेशनल चैम्पियन इन बॉक्सिंग सवाते, विच इज़ फ्रेंच बॉक्सिंग। एंड आई एम ग्रेजुएटिंग फ्राम इस्लामिया, अमीरुद्दौला इस्लामिया कॉलेज। At present, I am in second year, and I will be giving my first attempt in 2022. Sorry. Amol Tiwari. Good morning, sir. My name is Amol Tiwari. I was born in Lucknow, and I was born, I'm living in Lucknow only, and I have graduated in 2016 and from Hardoi. Yes. Amol, tell me, as a DM, how would you like to contain a contagious vector-borne disease in your particular district? For contagious disease, I will start with proper mapping. I'll first prepare a data of the containment zone, like in which zone the patients are more, and I'll work according to that. Then I'll regularly visit hospitals and request doctors to keep a vigil. Not to ignore, even if the patient is showing less symptoms, take care of them properly. Then the most important one I would like to do is that awareness among the people about that particular disease and what measures they should take. There is disease which is vector-borne disease known as a Kala Azar. Recently, there is a district in Bihar which is known as Vaishali, and local administration had done a wonderful job. What do you learn from that particular case study to contain a vector-borne disease? So local participation is important, first of all, and second thing is we alone cannot do anything. We have to take and properly coordinate with other, so that any disease, anything, any maybe including floods, drought, anything, we can contain it. So being a DM alone, I cannot do it. I will rather take a whole bunch of people, form a proper coordination, and then act accordingly. What are the special points? Sorry, sir. What are the special points? How do you? What is your? Yes, sir. First of all, I will be consulting the tehsildar and all about the mapping, that where the disease has started, so that work on that particular area more than other. And then as for other, the hospitals, I will improve the healthcare so that they are getting good treatment and they can recover early. Third thing is, if it's very hazardous and very dangerous, then I will put a complete shutdown in my district. Sir, tell me, what do you mean by public administration? Sir, it's a subject which deal with the administration of that particular public, when there is a clashes between the two, or when there is a endemic, when there is a condition which is not suitable for humans, means recently we have that attack, Loctus attack, and so as a public administrator, what would be your effort for the development of your public local area? Sir, first preference will be education, to educate them
because this is the key. I think I believe that unless and until our the community is not educated, they cannot do anything. Then a second will be healthcare. So I will be focusing more on these two issues, the scheme they covered, and third is the regional problem, that every state in India has different regional problems. For example, in Haryana we have the gender disparity, in UP we have some other issues. So third, I will consider that issue, the local issue, because if we look the Haryana as the index, the sex ratio is a very deepened compared to UP. So I will be working on that thing. Okay. So education, healthcare, and the regional problem. Okay, tell me, what is the difference between government and administration or administrator? Well, do you understand my question? What is the difference between government and administrator? So government forms law, whereas administration look after the problems of the society. Administrator doesn't just form the law, he look the problems and act accordingly, whereas government forms a law on the basis of certain principles or constitutions. Okay. Anmol, what were your subjects in graduation? So my subjects were biology, physics and chemistry. Father of biology? Yes. Father of biology is Aristotle. And father of botany is Theophrastus. And father of zoology? Sir, father of zoology is also Aristotle. Aristotle, okay. So tell me something about the functions of DM. Sir, functions of DM is to, sir, administer the particular state, look after the state, the laws are implemented well or not. Administer the state or administer the district? Sir, administer the district and look after of that district. Any issues related to that district, any kind of issues, it disputes, or disease arises, any kind of issues, like he has to properly administer that particular district. DM. Look after that. Okay. Yeah, DM. Define government. What is government? So government is made to look after the country, elected by people, and they have to they are the legislative body. They make laws, and in sessions they make laws, and they have to implement and look after the country for that particular period of time. Okay. And tell me, what is democracy? Is India a democratic country? Yes, sir, India is a democratic How? Country. Prove it. Sir, democratic country is in which people elect the government. Okay. So in our country, we elect the government. So yeah. So India, what is the definition of democracy? Sir, democracy is, sir, the where people the power is in people's hand to elect the government, and they are not bound to any one's decision. They have the power to elect the government. People have the power to elect the government. Okay, sir. Saad Rahman, आपने यहाँ लिखा हुआ कि medium आपका bilingual. Yes, sir. सवाल अभी आपने public administration पे सर ने आपसे पूछा था. मैं जानना चाहता हूँ कि public administration ही आप क्यों लेना चाहते हैं? सर, बिकॉज मुझे इंटरेस्ट है, और आई थिंक कि मैं अगर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लूँगा तो मैं अपना जो काम है मेरा एज अ DM के तौर पे अच्छे से कर सकूँगा, या इवन फॉरेन सर्विसेज में भी अगर मुझे पब्लिक को कंट्रोल करने के लिए जो नॉलेज है. पब्लिक को कंट्रोल करने से मतलब क्या है? मीन्स क्लैशेज और मीन्स वायलेंट सिचुएशन, या किसी भी प्रकार की समस्या को कंट्रोल करने के लिए मुझे लगता है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सही रहेगा. टू सर्व पब्लिक, बट समटाइम्स व्हेन क्लैशेज एंड वायलेंस अकर, वी नीड टू कंट्रोल दैट इशू. सो फॉर दैट आई थिंक, एंड इंडिया हैज यू इज फुल ऑफ वायलेंस क्लैशेज. सो आई थिंक ट्रिपल तलाक पे आपका क्या गाना है?
Sir, it was wrong. The triple talaq itself was wrong. Our government was right. Women have a dignity, be it in any religion or country. And a man cannot leave a woman just like that in, on a phone or anything like that without even giving any sum of money or that. And I believe that divorce is a mutual discussion that both husband and wife take accordingly. So it was wrong and wrong. आपने बोला women dignity. संविधान में हमारे तभी तक dignity की बात बहुत बड़े स्तर पर नहीं की गई. कोई ऐसा protocol section area जहाँ women's को reservation को लेकर के या women's की dignity को लेकर के बात की गई हो, जहाँ ये कहा गया हो कि उनको policy making में या इलेक्शन में या चीज़ों में उनको पार्टिसिपेशन में रिजर्वेशन होगा, रिजर्वेशन दे करके उनको एम्पावर उनका किया जाएगा, ऐसा कोई प्रोविजन आपके कॉन्स्टिट्यूशन में है कहीं? सर अभी बात तो चल रही थी कि 33% रिजर्व करेंगे और लोकल गवर्नमेंट में अक्सर रिजर्व रहती हैं वुमेंस के लिए, तो आई थिंक आप यहाँ आपने लिखा हुआ है कि आपको बॉक्सिंग में आप नेशनल चैम्पियन रहे हैं, तो फिर आप आगे यहाँ इसके बारे में आगे जाने के बारे में आपने नहीं सोचा? सर इसके आगे तो ऐसा सच कुछ था नहीं, इंटरनेशनल लेवल होता नहीं सवाते में क्योंकि फ्रेंच बॉक्सिंग है, यही एंड था, या तो आप कंटिन्यू करते या ट्रैवलिंग भी आपने लिखा हुआ है, हाँ, तो कहाँ कहाँ आपने घूमा अभी तक? सर एब्रॉड में गया हूँ, यूएई और सऊदी अरबिया। तो आप कोई एक बेसिक डिफरेंस बताइए जो यूएई के कल्चर में, हाँ, और इंडिया के यूएई के रिस्पेक्ट में जो कल्चर है उसमें क्या बेसिक डिफरेंस है? सर यूएई में एक ही जैसे लोग दिखते हैं हर जगह, अरबिक। डाइवर्सिटी का क्या मतलब? सर डाइवर्सिटी डिफरेंसेस ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन, रेस, कास्ट, और सर डिफरेंस यही था यूएई और इंडियन कल्चर में कि यूएई में पर्टिकुलरली एक ही रिलीजन के लोग दिखे थे, बस इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा था हमसे और कुछ नहीं, और हमारी कंट्री में हमारे कई लोग हमें एक साथ दिखते हैं तो ये एक अच्छी बात है। आपने सर ने आपसे पूछा कोरोना पे कुछ क्वेश्चन पूछे, मेरा सवाल ये है कि कोरोना वायरस, कोरोना जो आप सुनते हैं, अब दो नाम सुनते हैं, कोरोना वायरस सुनते हैं, कोविड सुनते हैं, दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है? सर कोरोना, कोविड-19 कोरोना की एक स्पीशीज़ है और कोरोना वायरस में 29 स्पीशीज़ होती हैं, कोविड उसका ही एक स्पीशीज़ है एक अलग तरीके से, उसी में सार्स और मर्स भी आते हैं कोरोना वायरस में। उत्तर प्रदेश का कोई एक आप ऐसी चीज़ बताइए जो आपको लगता है कि ये उत्तर प्रदेश की स्पेशलिटी है? स्पेशलिटी है ताजमहल। अमोल आपने भी लिखा बायलिंगुअल सोशियोलॉजी, मेरा सवाल ये है कि आज पेपर आपने पढ़ा है, कौन सा पेपर आप प्रेफर करते हैं पढ़ने में? सर पेपर मैं द हिंदू प्रेफर करती हूँ, बट सर अभी आज का न्यूज़पेपर नहीं पढ़ा है। आज का न्यूज़पेपर नहीं पढ़ा है। आपने आज सोशियोलॉजी लिखा हुआ है? यस सर। आप हमको बताइए कि सोशियोलॉजी के सेक्टर में अगर आपको काम करने का मैं कोई एक एरिया दूँ जिसमें आपका सोशियोलॉजी है, आप डीएम बनाए गए हैं, पूरे सोशियोलॉजी में से कोई एक ऐसा पॉइंट है जिस पे आप काम करने के लिए आपको कहा गया, जिस पे अभी तक काम नहीं हुए हैं, आने वाले समय में उस पे काम करने की बहुत ज़रूरत है, और उसमें कौन सा ऐसा एरिया है जिस पे आप काम सबसे अच्छे तरीके से करना पसंद करेंगे? सर सोशियोलॉजी के बेसिस पे तो सर मैं काम करना पसंद करूंगी सर मॉरल नेचर के ऊपर, मोरालिटी के ऊपर सर मैं काम करना पसंद करूंगी। अच्छा, मोरालिटी का क्या मतलब है? सर लोग अभी पढ़ तो बहुत रहे हैं सर, नई चीज़ें सीख रहे हैं, लेकिन सर उसे इम्प्लीमेंट नहीं कर, मतलब सर टेक्नोलॉजी में आगे जा रहे हैं, हर चीज़ में आगे जा रहे हैं, बट सर मोरालिटी अपनी कहीं ना कहीं खो रहे हैं, तो सर मेरा मानना है कि मैं उस पे काम करूंगी सर, बच्चों को स्कूल से ही सर मॉरल वैल्यूज एक बुक तो ऐड कर दी गई है सर, बस उन्हें एक उसे सब्जेक्ट की तरह पढ़ाया जा रहा है, तो सर मैं उनको किस कुछ अच्छे तरीके से अगर उन बच्चों को समझाया जाए कैसे? सर स्कूल्स में सर जिस उसे एक सिर्फ सब्जेक्ट की तरह ट्रीट करा जा रहा है सर, उसे थोड़ा सब्जेक्ट तो रहने दें उसे, लेकिन सर उस पर थोड़ा और काम करा जा सकता है सर, सब्जेक्ट से हटा के सर या तो उस पर सैटरडेज मतलब सर को करिकुलर एक्टिविटीज़ कराई जा सकती हैं उस चैप्टर के हिसाब से सर, अगर जैसे कि कोई चैप्टर है
विलेज पे या सर एनजीओ पे ऐसे कोई चैप्टर्स हैं तो सर उनको वहाँ पे ले जाके उसके बारे में बताएं, उनको उसकी वैल्यू समझाएं। सर अगर बचपन से ही ऐसा सिखाएंगे तो बड़े होके सर वो बाकी चीज़ें सीख के शायद ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे। आप रीजनल लेवल की ब्रांच विजेता भी रही हैं खो खो में। यस सर। खो खो में कुल कितने प्लेयर होते हैं? सर खो खो में 12 प्लेयर्स होते हैं। खेलते कितने सर? 9। 9 खेलते हैं। 2 को क्यों बैठाया जाता है? सर 2 को नहीं, 3 को बिठाया जाता है। हाँ, सर एक्स्ट्रा के लिए, जिससे अगर किसी को चोट लग गई है या कोई ऐसी दिक्कत है तो सर उनको बुला लेते हैं। एक लास्ट सवाल। यस सर। आप इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करती हैं? यस सर। इंटरनेट बैंकिंग में एक शब्द बार बार उठता है, वो है आरटीजीएस। यस सर। आप बता सकते हैं आरटीजीएस का मतलब क्या है? सर मैंने नहीं सुना है अभी तक ये वर्ड। ओके थैंक यू। आ जाओ बेटा, श्रद्धा बैठिए बेटा। श्याम मिश्रा, अपने बारे में बताइए बेटा कुछ। सर मेरा नाम श्रद्धा मिश्रा है, मैंने अपनी 8th तक की स्कूलिंग सरस्वती विद्या मंदिर से किया है और 9th से 12th तक की स्कूलिंग GIC इंटर कॉलेज सुल्तानपुर से किया है। और सर मैंने उसके बाद ग्रेजुएशन अपना डिग्री कॉलेज अमीनाबाद लखनऊ से किया है। ठीक है। आप IAS बनना चाहती हैं? IPS बनना चाहती हैं। तो पहला सवाल तो यही है कि IPS क्यों बनना चाहती हैं? सर IPS इसलिए बनना चाहते हैं कि क्योंकि हमारे समाज में जो एक पूरा वो बना रहता है कि वुमेंस ये नहीं कर सकती, वो नहीं कर सकती, और एक हम देखें तो जैसे कि हमारी महिला कांस्टेबल होती हैं उनके साथ जो बर्ताव होता है सर, हम सोचते हैं कि शायद अगर वहाँ पे जाके तो वुमेन एम्पावरमेंट के लिए आपको संसद में बैठना चाहिए, क्योंकि वहाँ बिल्स पास आप करेंगे, आपकी आवाज़ बुलंद होगी सर, आपकी बात ज्यादा सुनी जाएगी। और अगर वुमेन एम्पावरमेंट की बात करनी है तो केवल वुमेन एम्पावरमेंट पुलिस डिपार्टमेंट में करना, पूरे देश में करना, पूरे देश में करने के लिए सिविल सर्वेंट से ज़्यादा जरूरी है कि आप वुमेन एम्पावरमेंट के लिए कोई NGO चलाइए, टीचर बनिए। यस सर, क्योंकि मैं एक मिडिल क्लास। और जहाँ तक मैं जानता हूँ IPS बनने के बाद वुमेन एम्पावरमेंट के लिए आपके पास कोई विकल्प नहीं बचता जब तक आप IAS पर नहीं पहुँचते। सर ऐसा मगर IPS रहेंगे तो सर कुछ पॉलिसी मतलब कि मेकिंग में हम कुछ रोल बना सकते हैं ना जो वुमेन्स के लिए शायद हेल्पफुल रहे। हमारे देश का राष्ट्रध्वज क्या है? तिरंगा। उसमें कितने रंग हैं? 3 रंग। कौन कौन से? केसरिया ऊपर से और बीच में सफ़ेद होता है, नीचे ग्रीन। और जो चक्र होता है उसका रंग क्या होता है? चक्र सर डार्क ब्लू कलर का। कितने रंग हुए? 4 रंग। ठीक है, तो चक्र जो है चक्र कहाँ से लिया गया है? सर हमारा सारनाथ के अशोक स्तंभ से। इसमें कितनी तीलियाँ हैं? 24 तीलियाँ हैं। हमारे देश का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? राष्ट्रीय पशु हमारे देश का बाघ है। बाघ है, इसका नाम क्या होता है जूलॉजिकल? रॉयल बंगाल टाइगर का नहीं, दैट इज नॉट जूलॉजिकल। अच्छा राष्ट्रीय राष्ट्रीय पुष्प हमारा क्या है? इसका बॉटनिकल नेम क्या है? कोई बात नहीं। भारत और चीन के मध्य जो है अभी वर्तमान में स्टैंड ऑफ चल रहा है, उसका कारण क्या है? सर थोड़ा सा हिस्टोरिकल या फिर रिसेंट, जहाँ तक आपको बता पाएं, जैसे हिस्ट्री से बता पाएं तो वो भी अच्छा रहेगा। सर जब 1950 के बाद जो वहाँ के वो आए थे माओ त्सेतुंग, जो वहाँ के फादर कहे जाते हैं सर, उनकी पॉलिसी थी हैंड पाम एंड फिंगर पॉलिसी, जिसके तहत वो मतलब कि दक्षिण से चाइना को मतलब दक्षिण के पूरे जो उनके सिस्टम होते थे एज अ हैंड पाम पॉलिसी, उनका हैंड जो होता था वो चाइना था, पाम तिब्बत होता था, और फिंगर जो थी 5 फिंगर के अकॉर्डिंग उन्होंने, फिंगर अगर हम अपने अंगूठे से स्टार्ट करें तो वो होता है हमारा लद्दाख, और उसके बाद में उन्होंने सोचा था कि लद्दाख हो जाएगा नेपाल, सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश, इन तीनों को पर वो पूरा कब्जा करना चाहते थे, और वो उसी पॉलिसी का अभी भी क्रियान्वयन बीच बीच में होता ही आता रहा है। AQI क्या होता है बेटा जी? AQI सर एयर क्वालिटी इंडेक्स। अच्छा होता क्या है ये? सर इसके तहत हमारे मतलब कि सिटीज़ के एयर क्वालिटी जो है वो चेक करी जाती है। इसे कौन जारी करता है? CPCB इसको जारी करती है। ठीक है, तो NGT क्या होता है? NGT सर नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल है। आखिरी सवाल, कोविड और कोरोना वायरस
अलग अलग चीजें हैं कि एक ही चीज है? सर कोविड जो है डिजीज का नाम है और कोरोना वायरस वायरस का नाम है। अभिषेक सर, श्रद्धा तुमने कहा कि तुम आईपीएस बनना चाहती हो, आईपीएस बन के तुम पॉलिसी मेकिंग करोगी। आईपीएस की पॉलिसी मेकिंग सिर्फ एक थाने तक ही होती है ना, जो पॉलिसी मेकिंग होती है सब वो आईएससी करते हैं, ठीक है। तुम्हारा ऑप्शनल क्या रखा है तुमने? फिलॉसफी। अच्छा, गांधी और अंबेडकर के बीच में तुम कोई एक समानता और एक असमानता बता सकती हो? सर गांधी और अंबेडकर के बीच समानता, एक समानता बताओ और एक असमानता। सर समानताएं की बात करें तो दोनों जो है सामाजिक सुधार चाहते थे। ये बहुत ही आसान वसव वाला आंसर हुआ, मतलब एक उस तरीके से उनके दोनों के विचारों में एक समानता एक असमानता। सर असमानता की बात करें पहले तो गांधी जी चाहते थे कि धर्म के साथ, यानी कि गांधी जी जातिवाद के विरुद्ध नहीं थे और अंबेडकर जी जातिवाद की पूर्णता विरुद्ध थे। ये तो उन दोनों गांधी जातिवाद के विरुद्ध नहीं थे, मतलब वो चाहते थे कि भारत में जातिवाद रहे। यस सर। सर वर्ण व्यवस्था रहे, वर्ण व्यवस्था वो चाहते थे रहे। अच्छा, बट वो एक धार्मिक स्वरूप चाहते थे ना राज्य का, उस टाइप से चाहते थे। और अंबेडकर जी ये कहते थे कि अगर वर्ण रहेगा तो कभी भी हम किसी मतलब कि मेंटेलिटी को किसी के नहीं चेंज कर पाएंगे। अच्छा, ये तो राज्य क्या होता है, व्हाट इज स्टेट? सर स्टेट पॉलिटिकल। राज्य की परिभाषा क्या है? सर राज्य की परिभाषा पॉलिटिकल वे में देखा जाए तो राज्य वह होता है जहाँ की एक निश्चित जनसंख्या हो और एक प्रशासन हो और एक भौगोलिक आधार। अच्छा, और संविधान क्या है? संविधान सर किसी भी राष्ट्र को चलाने वाली, मतलब किसी भी राष्ट्र को रेगुलेट करने वाली एक संस्था कह सकते हैं। संस्था। सर श्रद्धा मिश्रा, आप सुल्तानपुर से हैं। सुल्तानपुर अभी हाल फिलहाल में किसी एक कारण से फेमस रहा है, अक्सर न्यूज़ में रहा है अभी पिछले 2-3 महीनों में। क्या रीजन है सुल्तानपुर के फेमस होने का? आपको लखनऊ से सुल्तानपुर जाना है तो लखनऊ से सुल्तानपुर जाते समय आप किस हाईवे का इस्तेमाल करेंगे? सुल्तानपुर का जो हेडक्वार्टर है वो क्या है? अच्छा, ये तो पता होगा ना, सुल्तानपुर को काट करके एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाया गया है। आपने लिखा फिलॉसफी आपका है, दर्शन शास्त्र। शास्त्र क्या होते हैं? शास्त्र और शास्त्र में क्या डिफरेंस है? सर शास्त्र कहा जा सकता है, सॉरी सर एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं। दर्शन क्या होता है? अभी सर ने पूछा, आपने कहा गांधी जी वर्ण व्यवस्था को मानते थे, तो फिर हरिजन को, हरिजन किसी वर्ण व्यवस्था का ही पोषक था? सर वर्ण व्यवस्था का ही पोषक था क्योंकि गांधी जी आप मानते हैं हरिजन वर्ण व्यवस्था का पोषक था? बौद्ध और जैन, इन दोनों में से कौन ऐसा है जो वर्ण व्यवस्था का पोषक था और कौन ऐसा जो नहीं था? सर जैन जो है वो वर्ण व्यवस्था मानते थे और बौद्ध बिल्कुल नहीं मानते थे। आपने भी बंगाल टाइगर की बात कर रहे थे, आप टाइगर, आपने एक रेड डाटा लिस्ट है। हाँ। कौन जारी करता है रेड डाटा लिस्ट? वो रेड डाटा बुक नहीं पता। रेड डाटा लिस्ट में टाइगर को किस श्रेणी में डाला गया है? सर उसका बोटानिकल नेम याद आ गया है टाइगर। नहीं, मेरा सवाल ये है कि टाइगर को रेड डाटा लिस्ट का किस लिस्ट में डाला गया, किस? सर एग्जैक्ट तो नहीं पता, जहाँ तक है। सर ने भी बोला तिरंगे के बारे में आपने बात किया, तिरंगा बताया। सवाल मेरा है कि पहली बार तिरंगा कब और कहाँ फहराया गया था, किसके द्वारा? सर पहली बार तिरंगा 31 दिसंबर 1929 को रावी नदी के किनारे जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा फहराया गया था। सर जहाँ तक मुझे पता है मैडम भिखाजी कामा ने क्या फहराया था? सर ये अभी आपने बोला, सर ने पूछा कहाँ था, सारनाथ की बात की, पता होगा सारनाथ कहाँ है? वाराणसी में। सारनाथ कहा जाता है? अशोक का नाम उससे रिलेट किया जाता है, अशोक को महान कहा जाता है। इतिहास में कोई और है जिसको महान कहा जाता है अशोक के अलावा? सर अकबर को कहा अकबर को क्या महानता का डेफिनेशन क्या है कि अशोक और अकबर को ही महान कहा जाता है, बाकी किसी को नहीं? दोनों के महानता में क्या अंतर है?
अच्छा, आपका पीसीएम भी रहा है इधर इंटर में? पीसीबी रहा है, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी रहा था। फिजिक्स केमिस्ट्री रहा, तो फिजिक्स में एक बायल्स ला होते थे, पढ़ा होगा आपने, बायल्स चार्ल्स एवोगाड्रो, तो इन तीनों को मिला करके एक क्वेश्चन बनता था, बता सकते हैं कौन सा क्वेश्चन है? चलिए मैं बताता हूँ, पीबीजिकल टू एनआरटी बनता था, उसमें एन क्या है? सोडियम। ठीक है बेटा, थैंक यू, थैंक यू। नीतीश कुमार। यस सर। कहाँ के सीएम हैं? सर बिहार। करीमा सिंह। नीतीश, अपने बारे में बताइए बेटा कुछ। सर माय नेम इज़ नीतीश कुमार, करेंटली आई एम रिसाइडिंग इन तेलीबाग एरिया ऑफ लखनऊ। आई ओरिजिनली बिलोंग फ्रॉम देवरिया एंड आई हैव डन माय एजुकेशन टिल इंटरमीडिएट फ्रॉम लखनऊ पब्लिक स्कूल। आई हैव डन माय ग्रेजुएशन फ्रॉम बाबा साहेब भीमराव अम्बेडकर यूनिवर्सिटी। माय फादर इज़ करेंटली इन उत्तर प्रदेश पुलिस। माय मदर इज़ हाउसवाइफ। आप आईएएस बनना चाहते हैं? यस सर। तो मेरा सवाल ये है कि आपके आईएएस बनने के पीछे का एम क्या है? सर मुझे समाज में जो रीजनल डिस्पैरिटी है, रीजनल डिस्पैरिटी का मतलब क्या है यहाँ? सर जो गरीब और अमीर में जो वेल्थ की जो डिफरेंस है, तो इसके लिए तो आपको उसको बनना चाहिए सर। बट मुझे इकोनॉमिक्स बनेंगे तो सर उसके लिए मैं सजेशन दे पाऊंगा, बट मैं वर्क नहीं कर पाऊंगा फील्ड में जाकर, तो मुझे फील्ड में जाकर उसके लिए वर्क करना है। फील्ड में वर्क करने के लिए तो बहुत सी चीज़ें, आपको फील्ड में छोड़ो भेजा जाता है। आपको बेसिकली इसी में आई क्यों बनना है सर? ओके, टेल मी समथिंग अबाउट आर्मेनिया अजरबैजान कॉन्फ्लिक्ट, you know something about that? Sir, there is a region Karabakh, they are fighting for that region and the whole clash is basically concentrated on that region. Okay, Nitish, what is chicken's neck? Chicken's neck, sir, in Indian geographical perspective, sir, that, sir, you, the Doklam part you are talking about, that is called the chicken neck, where that if the that part is cut down from the India, that then whole part of the east will be separated from India. That's all. Abhishek sir. Nitish, you have said that you want to work for downtrodden people. Yes, sir. Hai na? You want to remove disparity, hai na? So as a DM you will not be able to remove the disparity. Clear? आप जिलाधिकारी रहेंगे तो आप कैसे डिस्पैरिटी को ख़त्म करेंगे, समानता को आप कैसे ख़त्म करेंगे? आपका वो अधिकार क्षेत्र नहीं है, दैट इज़ नॉट योर फंक्शन, दैट इज़ द फंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट एंड यू विल बी रिस्पॉन्सिबल टू इम्प्लीमेंट द पॉलिसीज ऑफ द गवर्नमेंट। यस और नो? है ना? सो नीतीश, व्हाट इज़ योर ऑप्शनल? सर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टर्म पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इन वन लाइन? सर गवर्नमेंट इन एक्शन। गवर्नमेंट इन एक्शन। गवर्नमेंट इन एक्शन मीन्स? Sir, when the government uses its manpower to implement certain set of policies in a defined way, that is known as public administration. Who is the Prime Minister of India? Narendra Modi. Who is the Prime Minister of India? Prime Minister of India. Sir, Narendra Modi. Narendra Modi. Shri Narendra. Sir, इसके आगे मुझे नहीं पूछे ना, आप पूछिए। नीतीश कुमार। Yes. बिहार के सीएम बने हैं अभी बिहार फिलहाल में। Yes. कौन सा टर्म है उनका बिहार के सीएम के रूप में? सेवंथ टर्म। सेवंथ टर्म, सेवंथ कंप्लीट है या बीच में कोई पार्ट भी रहा है, पार्शियल भी रहा है? सर ड्यूरिंग द सिक्स्थ टर्म ही अगेन। किस पार्टी से वो? सर जेडीयू। जेडीयू अलायंस किया उन्होंने किसी से? एनडीए। इसको लेकर के संविधान में कहाँ बात की गई है? नोवेयर। अगर उनकी पार्टी से अलायंस कोई मंत्री तोड़ता है तो उसको लेकर के कोई प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन में?
कोई अमेंडमेंट ऐसा किया गया? यस सर। कौन सा? एंटी डिफेक्शन लॉ। एंटी डिफेक्शन लॉ कौन सा आर्टिकल में आएगा सर? आई एम नॉट अवेयर। आपने बोला कि समाज को लेकर के कुछ अभी आप बात कर रहे थे, सोसाइटी को लेकर के बात कर रहे थे, क्या होता है समाज? सर सोसाइटी इज अ ग्रुप ऑफ पीपल हु आर रिसाइडिंग इन अ डेफिनेट ज्योग्राफिकल एरिया एक्सचेंजिंग वैल्यूज एंड इंटरैक्टिंग विद ईच अदर। ज्योग्राफिकल एरिया, इंडिया का ज्योग्राफिकल एरिया क्या है? दूसरा आपने लिखा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब क्या है? सर एडमिनिस्ट्रेशन यू इज इन एडमिनिस्ट्रेशन एन ऑर्गेनाइजेशन यूजेस इट्स मैन पावर टू इम्प्लीमेंट द पॉलिसीज। मैन पावर की आपने बात किया। एक जो ह्यूमन रिसोर्स होता है वो मैन पावर कहलाएगा या ह्यूमन कैपिटल जो है वो मैन पावर कहलाएगा? सर बोथ। या मैन पावर को कैसे आप ह्यूमन कैपिटल में, जो ह्यूमन रिसोर्स है उसको आप ह्यूमन कैपिटल में कैसे चेंज कर पाएंगे? सर बाय स्किल डेवलपमेंट। स्किल डेवलपमेंट क्या करेंगे उसके लिए? सर बाय इंट्रोड्यूसिंग। कौन से ऐसे तीन मेजर की हैं जिनके आप अगर फॉलो करते हैं? हम अक्सर इकोनॉमिक में पढ़ते भी हैं कि ह्यूमन रिसोर्स प्लस दिस इक्वल टू ह्यूमन कैपिटल। सो कौन से थ्री मेजर की हैं जिनका अगर आप ह्यूमन रिसोर्स में आप इंक्लूड कर दो तो वो ह्यूमन कैपिटल में कन्वर्ट हो जाएगा? सर स्किल, टूल्स। टूल्स कौन सा? मशीनरी। टूल्स तो स्किल का ही पार्ट है। चलिए आपने अभी बोला आप इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते ही होंगे, सब करते हैं। तो इंटरनेट बैंकिंग में एक शब्द इस्तेमाल होता है आरटीजीएस। सुना है आरटीजीएस? सुना कि नहीं? यस सर सुना है। आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? आपने इधर लिखा हुआ आपका बायोलॉजी है, आपका केमिस्ट्री है, आपका फिजिक्स भी है, फिजिकल एजुकेशन है। नोबल गैस सुना है आपने? यस। कौन कौन सा नोबल गैस? किसको बोलते हैं नोबल गैस? नोबल गैस क्यों बोलते हैं? सर दे आर इनर्ट गैसेस, दे डू नॉट रिएक्ट विद द इन एनवायरनमेंट विद एनी टाइप एनी मेटल्स और गैसेस। आपने और फिजिक्स भी लिखा था, उसमें एक आपने रिलेशन पढ़ा होगा जी एफ इजिकल टू जी एम एम वन एम टू आर स्क्वायर अपन आर करके से कुछ होता है, उसमें दो एम होते हैं, एक कैपिटल एम होता है, एक स्मॉल एम होता है। कैपिटल एम का क्या मतलब? सर मोमेंटम। और स्मॉल एम का? मोमेंटम इज डोनेटेड बाय पी। केरला ने भी पुलिस एक्ट पास किया था कुछ। यस सर। इसको लेकर के बहुत हल्ला भी मचा, उसको वापस लेना पड़ा। कौन से ऐसे बेसिक प्रॉब्लम थे उसमें जिसको लेकर के केरला को पुलिस एक्ट वापस लेना पड़ा? सर आई हैव नॉट रेड अबाउट दैट। पुलिस रिफॉर्म आप करना चाहते हैं? अगर आप मान लीजिए अपने जिले के आईपीएस अधिकारी होते हैं और मैं सीएम बनता हूं और मैं आपसे बोलता हूं कि आपके जिले के पुलिस रिफॉर्म करना चाहते हैं, कोई ऐसे पांच बेसिक प्रॉब्लम बताइए जिसको सॉर्ट आउट अगर कर दिया जाए तो पुलिस रिफॉर्म अच्छे तरीके से किया जा सकता है, क्या बताएंगे आप? सर फर्स्ट रिफॉर्म शुड बी सेंसिटिविटी टुवर्ड्स द पीपल, देन देयर शुड बी अ फिटनेस प्रोग्राम फॉर द पुलिस, देन द पुलिस शुड बी मेड अवेयर दैट दे आर नॉट काइंड ऑफ एनिमी फॉर द पीपल, दे आर फ्रेंड्स। द फोर्थ वन विल बी सर टेक्नोलॉजिकल, मेक देम टेक सेवी। आपने लिखा हुआ क्रिकेट टूर्नामेंट आपको खेलना पसंद है, क्रिकेट टूर्नामेंट खेला भी है। एक क्रिकेट टूर्नामेंट ऐसे इसका होता है, ऐसे श्रृंखला जानते हैं? सर आई हैव डिसकंटिन्यूड टिल T20 अभी हाल फिलहाल में चल रहा था। yes. उसमें कौन जीता अभी T20? मुंबई इंडियंस। T20 मुंबई इंडियंस जीता है IPL T20। ठीक है, थैंक यू। थैंक यू बेटा। शांति देवी। यस सर। सीएम श्रीवास्तव। यस सर। बेटा अपने बारे में कुछ बताइए हमें। Myself Shivam Srivastava and I have done my high school from the Millennium School in Lucknow only and intermediate from again Millennium School in Lucknow only and currently I am in second year
in Awadh University, pursuing my BA in political science. आपका एम आई एस बनने का है? यस सर. अच्छा, मेरा सिंपल सा सवाल है आपसे कि आप आई एस क्यों बनना चाहते हैं? सर, सिंस व्हेन आई क्वालिफाइड माई 12th क्लास, आई वॉन्टेड टू बी एन आई एस ऑफिसर बिकॉज आई ऑब्जर्व दैट एज एन आई एस ऑफिसर वन कैन डू अ लॉट ऑफ थिंग्स इन हिज ज्यूरिसडिक्शन. सो आई वॉन्टेड टू बी एन आई एस ऑफिसर सिंस देन. कोई ऐसा एक फील्ड बताइए या कोई ऐसा एक रेवोल्यूशन बताइए जो आप करना चाहते हो, जो आपको लगता है कि ये करना बहुत बेसिक ज़रूरत है और इस पर अभी काम नहीं हो पा रहा, मैं इस पर काम करूँगा और इससे ऐसा करने से जो मेरी थीम है आई एस बनने की वो कहीं ज़्यादा हद तक सफल हो पाएगी. आई थिंक द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशन ऑन द ग्राउंड्स बिकॉज लॉज आर मेड, रूल्स एंड रेगुलेशंस हैज बीन मेड बट द इम्प्लीमेंटेशन इज लैकिंग आई थिंक सर. What is BrahMos missile? Sir, I can't recall it. During the course of lockdown, there were two models which were very popular among media and state. One was the Bhilwala model of Rajasthan and another one was the Agra model. What is the difference between Bhilwala model and Agra model? Sir, I can't. As a district magistrate, how would you like to take a step to mitigate disaster occurred by cyclone? So first of all, sir, the early warnings that have been given by the respective departments that cyclone is about to touch the ground. So first of all, sir, I think moving people from that coast to another place, safe places, and second thing, sir, providing food and necessary supplies like food, water and sanitation also. And sir, third thing is after the cyclone has gone, then sir, restoration of the property damage and sir, evaluation of the how damage. Could science and technology help to mitigate the cyclone disasters? First thing is that early warnings can be given. Second thing, sir, the electric lines that go in air, that can be, sir, electric connections can be done underground. So because of that, because poles fall and that trees fall and then suppose collapse, because of which more damage occur. So and notifications can be given digitally, because of which people can be aware. These are the things that can be okay. done. शिवम नाम है ना? शिवम, ग्रेजुएशन में आपका पॉलिटिकल साइंस है ना? यस सर. पॉल साइंस को आप कैसे यूज करेंगे अपने आने वाले फ्यूचर में, मतलब अपने करियर में? मींस पॉल साइंस, व्हाट इज द रोल ऑफ योर सब्जेक्ट इन योर अपकमिंग फ्यूचर? से इट अलाउज मी टू अंडरस्टैंड द डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज ऑफ पीपल सर. हाउ? कैसे? समवन कुड बी कम like on the socialist side, some could be on that they can have their personal interest in some actions that they have done and because of which I have to intermediate in between them. Okay, what is democracy? Democracy is a rule by the people for the people. And abhi puri nahi hui, it's incomplete. Okay, what is government? Okay, what is governance? Governance means implementing the rules and regulations sir for the. अच्छा, पॉल साइंस में अभी क्या-क्या पढ़ा है आपने? What all you have studied till date in पॉल साइंस? Basic polity sir, constitution. अभी constitution ही चला. So what is constitution? It is the guiding book having some basic rules and laws and rules for the better governance of the country. What is preamble? It is the introductory page of the constitution which allows us to understand the constitution in summary at what the constitution wants to say. Okay, sir. Shivam. Yes, sir. अभी सर ने आपसे पूछा साइक्लोन एंड डिसाइक्लोन के बारे में. मैं बेसिक जानना चाहता हूँ कि साइक्लोन एंड डिसाइक्लोन में डिफरेंस क्या है. साइक्लोन एंड एंटी साइक्लोन में बेसिक डिफरेंस क्या है?
cyclone forms around the low pressure area and anticyclone forms in high pressure. The center of the cyclone is at high pressure. अभी हाल फिलहाल में फिलीपींस में या इंडिया के पूर्वी तट उस पर भी ऐसा कुछ देखा गया, तो आप उसको किस कैटेगरी में रखेंगे, साइक्लोन्स में एंटी साइक्लोन्स में? अम्फान एंटी साइक्लोन। आपने बीएससी किया हुआ है और आपका इंटरमीडिएट में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ इंग्लिश और साइकोलॉजी है। शिवम आपका फिजिक्स रहा है, तो फिजिक्स में एक बहुत फेमस जो है एक क्वेश्चन रहा है पीवी इज इक्वल टू एनआरटी, उसमें एन का क्या मतलब है? एन का नंबर ऑफ मोल्स मोल्स मतलब दैट आई डोंट रिमेंबर सर। हैव यू एवर हर्ड अबाउट अवोगाड्रो नंबर? आई हैव हर्ड इट बट आई डोंट रिमेंबर इट एक्चुअली, आई डिड इट इन 2018 दैट इज व्हाई आई कांट रिकॉल इट। चलिए, आपने अभी सर ने आपसे बात किया प्रेम्बल की, प्रेम्बल जो हमारा है उसमें कुछ प्रकार के हमें स्वतंत्रता की बात की गई है, कुछ न्याय की बात की गई है, तो बस मैं ये जानना चाहता हूँ कि कितने प्रकार की स्वतंत्रता और कितने प्रकार के न्याय उसमें बात की गई है। जस्टिस सोशल पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिकल एंड लिबर्टी इज ऑफ थॉट्स, आई डोंट रिमेंबर ऑल द पार्ट्स ऑफ लिबर्टी बट थॉट्स। और आपका साइकोलॉजी रहा, मैं एक छोटा सा क्वेश्चन आप दोनों से करना चाहता हूँ, एक छोटी सी कहानी में किसी स्टडी आपके रूप में रखना चाहता हूँ। एक माँ है, उसके दो बच्चे हैं छोटे छोटे, एक बेटा एक बेटी है। माँ बच्चे को स्कूल भेजती है तो बेटे को एक सेब देती है और बोलती है कि ये सेब बेटा आप और अपनी बहन मार के खा लेना। लेकिन जब शाम को आती है तो बेटी रो रही होती, माँ पूछती क्या हुआ, उसने बोला भैया ने मुझे सेब नहीं दिया। तो अगले दिन माँ जो है वो सेब उस बेटी को देती है और बोलती है आप भैया की तरह मत करना, मार खा लेना। लेकिन फिर वही रिपीट होता है, जब घर आते हैं तो बेटा रो रहा होता, बोलता है दीदी ने हमें सेब नहीं दिया। तो वो हमारे पास चल के आती हैं और हमारे पास चल के आती हैं, बोलती हैं सर इसका सलूशन बताइए ताकि हमारे बच्चे पढ़ पाएँ। तो मैं उनको सुझाव देता हूँ कि मेरे सामने दो लोग बैठे हैं, ये आईएएस हैं, एक हैं शिवम दूसरा है शांति, आप इनके पास जाइए और इनको प्रॉब्लम बताइए, सलूशन बताएंगे। तो प्रॉब्लम आपको पता है, माँ आपसे सलूशन पूछ रही है, आप क्या सलूशन देंगे उसको? सो आई थिंक मदर शुड फर्स्ट ऑफ ऑल मेक देम अंडरस्टैंड दैट दे शुड शेयर द एप्पल एंड बोथ ऑफ देम रिक्वायर इट एंड If not, then she should provide them half equally to both. कि ऐसा कौन सा क्या रीजन था, क्या ऐसा कारण था कि जिसमें भारत के जो महानतम युद्ध हुए हैं वो पानीपत में हुए? Sir, I think sir, it is very near to the gateway of northwest Middle East area from where most of the invasion happened. And second thing sir, in near Panipat the terrain is suitable for the war, like plain terrain is found there. And third thing, I think sir, it is near the capital of India at that time, Delhi, so where the Mughal used to have their seat. Okay, thank you. Thank you sir. Thank you. Acha, wow, better. Thank you sir. Jaswan, beta apna naam bataiye kuch. My name is Jaswan Kanwajia. I belong from Lucknow. And my higher education and all the qualifications are from Lucknow only. I completed my graduation from BSNV PG College, which is affiliated from Lucknow University. Jaswant, what is hydroxychloroquine? Hydroxychloroquine is a component which depletes the ozone. Okay. What are the difference between polar orbit and geostationary orbits? So I'm not aware of it. Just one? No idea. Yeah. Okay. If you are a DM of a particular district and there is a vector-borne disease, so what strategy you are going to adopt to contain that particular disease in your district? Sir, to as a DM. To control a disease, first of all, I need to categorize all the area which are mostly prone from the disease. Then I will continue to assemble a team which will solely work on the symptoms and how to and find the vector by which the disease is spreading. For example, the
vector of a disease which was from the sand fly, which is called Kala Azar, was recently eliminated from the area of Bihar. So the strategy they followed, I will try to follow the more or less at the same time. What is finger 4 and finger 8? There is recently very news, finger 4, finger 8. Where did you look at it? Finger 4 and finger 5 are the locations of Pangong Taso Lake. Okay. So some of the fingers lie in the Indian boundaries and the some fingers lie on the Chinese boundary. There is an issue regarding which fingers are on the Indian side and which fingers are on the Chinese side. Good. Sir Abhishek, sir. Jaswant, can you tell me any politician named whose name is after your name? Yes. And a politician named Jaswant Singh. And the other one? No, sir. I'm not aware. Okay. Jaswant, where are you from? Lucknow. Lucknow. So, tell me two specialty of Lucknow. Sir, the Lucknow is called Nawabo ka Shahar because okay. It is very, what can I say is, one is Nawabo ka Shahar and the other one? The chicken ke kapde. The chicken clothing of chicken. Okay. Chicken embroidery, yeah, na? Okay. Tell me something about LOC and LAC. Sir, LOC. What is LOC? Line of actual control. LOC. LOC. What is LOC? LOC between in between which nations and LAC is between which LOC is relations. Line of control. Line of control. And LAC? LAC. Line of actual control. Actual control. No, LOC lies between? India and Pakistan. And LAC? India and China. India and China. Okay. The line which separates India and China is known as LAC, line of actual control. There is some kind of lines, there are Durand lines, McMahon lines. So which kind of line lies between separates China, India from China? So there is still a dispute which is causing the trouble between India and China. Which line separates India and China? That's the actual problem which is currently going on. You didn't understand my question. My question is whether there is a particular kind of lines between countries which are famous and named after a particular person. Like Redcliffe line, Durand line and so on. So is there any line between India and China? Okay, so there is, but I am not sure about the name of the line country. Okay, sir. Just one. Yes, sir. आपने अपने आपने subject में quality लिखा हुआ है. Yes, sir. तो quality और पॉलिटिकल साइंस दोनों में से क्या पॉलिटी या पॉलिटिकल साइंस पॉलिटी बेसिक डिफरेंस क्या है पॉलिटी और पॉलिटिकल साइंस आई विल पास पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बेसिक डिफरेंस है कॉन्स्टिट्यूशन इज अ सेट ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑन व्हिच द पॉलिटी इज बेस्ड नो आपने अपने इसमें सीवी में रखा हुआ लिखा हुआ है कि आपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से किया हुआ है कंप्यूटर का फुल फॉर्म क्या है कंप्यूटर किसे कहते हैं कंप्यूटर इज अ मशीन व्हिच वी यूज टू ईज आवर डेली टास्क्स देयर आर ऑलमोस्ट एवरी फील्ड इन व्हिच अ कंप्यूटर इज यूज्ड इन करंट से फंक्शनिंग ऑफ कंप्यूटर ने व्हाट इज कंप्यूटर इट इज अ कॉमनली ऑपरेटेड मशीन यूज्ड टू बेसिकली टू ठीक है यहाँ आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री और मैथ लिखा हुआ है मैथ में एक न्यूटन्स लॉ है जानते हैं आप नहीं हमारे में तो फिजिक्स में न्यूटन्स लॉ जानते हैं हाँ क्या है न्यूटन्स लॉ न्यूटन के तीन लॉ सेकंड लॉ बताइए न्यूटन के तीन लॉ किस पे बेस्ड हैं फोर्स पे हैं या मोशन पे हैं या ग्रेविटी पे हैं पोटेंशियल पे हैं किस पे मोशन पे न्यूटन का सेकंड लॉ क्या है Our body will continue to be in motion, whether in stationary motion, or whether our body will continue to be in a state, whether in a motion state or a stationary state, until and unless our external force is applied to it. First law. That is the first law. First law.
आपका साइंस रहा, साइंस में आपने देखा होगा पीएन जंक्शन एक शब्द सुनाई पड़ता है जो ट्रांजिस्टर बेस पे काम करता है। पीएन जंक्शन में एन क्या है? एन इज अ एन टाइप सेमीकंडक्टर व्हिच इज रिच इन सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर इज अ मटेरियल हुज कंडक्टिविटी लाइज बिटवीन अ कंडक्टर एंड एन इंसुलेटर। सुपर कंडक्टर। सुपर कंडक्टर्स आर दोज का मटेरियल्स विच हैव ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस इन देम। रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी में क्या डिफरेंस है? रेजिस्टेंस इज अ पास। ठीक, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू बेटा।